नेचर ने कभी नहीं चाहा कि ह्यूमंस ये फैक्ट्स जान लें, लास्ट वाला जरूर देखना। नंबर 5, बेयर्स 30 किलोमीटर से भी दूर खाने की स्मेल महसूस कर सकते हैं। उनका नोज अक्सर डिटेक्शन डॉग से भी ज्यादा स्ट्रांग होता है। नंबर 4, रेवंस महीनों तक याद रखते हैं कि उन्होंने खाना कहाँ छुपाया था और कभी कभी दूसरे बर्ड्स को धोखा देने के लिए झूठ का प्रिटेंड भी करते हैं। नंबर 3, ग्रीनलैंड शार्क 400 साल से ज्यादा जिंदा रह सकता है। नंबर 2, फ्लीज अपनी बॉडी लेंथ से 200 गुना ज्यादा जंप कर सकते हैं। नंबर 1, कॉकाटूस टूल्स बना भी सकते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए उन्हें यूज भी करते हैं।